हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर आशी पोद्दार आज फिर से आप सभी का अपने चैनल में स्वागत करती हूँ। आज मैं आप सभी लोगों को डल्का मारा मेडिसिन के बारे में जानकारी दूंगी, जो आपके अभी का मौसम, बारिश वाला मौसम चल रहा है, उसमें बहुत काम आने वाली है। अभी जो मौसम है उसमें दिन में धूप रहती है, शाम को बारिश हो जाती है, मतलब सरद गरम का मौसम रहता है। कंटिन्यू बारिश की वजह से इस घरों में सीलन आने लगती है। इस मौसम में हमें काफ़ी बीमारियां होती है। हमें थ्रोट इन्फेक्शन बहुत इजीली हो जाता है, हमें स्टमक इन्फेक्शन हो जाता है, हमें सर्दी हो जाती है, खांसी हो जाती है, नोज़ ब्लॉक रहता है। हमें अगर कंटिन्यू सीलन की वजह से काफ़ी लोगों को स्किन की प्रॉब्लम होती है, जिन लोगों को अस्थमा की प्रॉब्लम है, यह मौसम उन्हें बहुत परेशान करता है। दोस्तों, आप दवाई का नाम नोट कीजिए, आपकी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। दवाई का नाम है डल्का मारा। अगर आप डल्का मारा 30 3 दिन 4 दिन तक लेते हैं, दिन में 3 बार लेते हैं, आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। दोस्तों, अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं, मेरी जानकारी अच्छी लगती है, तो मेरे ये वीडियोस ज़रूर शेयर कीजिए ताकि और लोगों को भी ये जानकारी मिल सके। मेरे वीडियोस लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ये नोटिफिकेशन मिलता रहे। हमेशा आप छोटी छोटी होम्योपैथी की जानकारियों से अपडेट रहें। इसके लिए कीप वॉचिंग। थैंक यू।